کیمرامین صاحب نن چارجر ته وګولا دا خو ډیر بهترین چارجر دا آل آپشن سپورټ ته خلیل شوی ته شوا کمال کپ نشه دا او آل آپشن سپورट था 45 वाट सुपर फास्ट ऑप्शन फ्लैश ऑप्शन हर मोबाइल सोल्यूशन दा दोस्त एज एस फ्रॉम खाली तलश की बेता गोरा देता हर किस्म के बोलवेर लागी दा के बोल देबे ता लगा उपदेश खपला डिस्प्ले लागे दली दा लश की बेता शो का खाली देता गन के ए दिन बाद दा शकला मोबाइल ता बोला गए ए दे खाली ऑप्शन गोरा का ना दा उस गोरा सुपर फास्ट चार्जिंग सी कंटिन्यू बंदे लागी आशला ये तंगरी डिस्प्ले ता बंदे वेर का खपल ऑप्शन पर शो काई ने सजद भाई तसविया की दागा चार्जर को सेना जो बेता लगा जे जो पुसला सो है तावा लगा अच्छा ऑफर बेता बंदे लगाओ खुलश की यार गुजारावर सारा वो का ओ पुतेरा से तावा लगा पता है कमाल लगा कमाल जमाल ओ साजिद खान यही कि 1300 रुपए बेता लगा खुन्ना एमिला कस्टमर दे पर बेदा खासूसी कंसेशन भी 45 वाट गुट का भी पल डिस्प्ले भी पछे ऑल ऑप्शन सपोर्ट वो 1000 रुपए बने केबल पे फ्री गिफ्ट यूर सारा सिर्फ और सिर्फ 1000 रुपए बने कार से मोबाइल सेंटर सरायना और का विजिट हो गई मीना ओमाना